बेटा रमेश, बेटा रमेश। क्या है पिताजी? मेरा चश्मा देखा क्या? नहीं देखा मैंने, यहीं कहीं पड़ा होगा। देखो ना बेटा एक बार। बेटा रमेश। क्या है पिताजी? चश्मा नहीं मिला। अरे आप खुद क्यों नहीं ढूंढ लेते? रोहन की मम्मी। हाँ क्या है? पिताजी का चश्मा देखा? नहीं मैंने नहीं देखी, यहीं कहीं पड़ा होगा, देख लो। चश्मा कहाँ गया? अरे पिताजी आप भी ना, ये पड़ा चश्मा। अखबार पढ़ लो जाके। पापा पापा ये सवाल बताना। बेटा ये तुम्हारा सवाल है, तुम खुद करोगे तुम्हें समझ में आएगा। जाओ। और दोस्त क्या हाल है तेरे? अरे यार बंटी, बहुत दिनों में मिले आज तो। रोहन की मम्मी। क्या है? 2 कप चाय लाना। लाई। और बता तेरे क्या हाल है? अरे क्या बताऊं यार, उस बुड्ढे से परेशान हूँ। लो बंटी, तुम कोई उपाय बताओ ना। अरे बंटी जी यार बताओ ना कोई उपाय। ये बूटा कभी उधर कभी उधर कभी उधर सारे दिन खास खास के कमरे भर रखा है, सब कहीं पे गंदगी कर देता है। तो उनको वृद्धाश्रम में डाल दो। वृद्धाश्रम में आज ही रहो, उनके पापा को कह के डलवाऊंगी। अंकल अंकल ये वृद्धाश्रम क्या होता है? बेटा रोहन, इसमें बूढ़े लोगों को रखा जाता है। अच्छा ठीक है रोहन, फिर कभी मिलेंगे। अरे रोहन के पापा, क्या? ऑफिस का टाइम हो गया, ऑफिस नहीं जाओ क्या? जा रहा हूँ। जाओ। अरे रोहन बेटा, स्कूल का टाइम हो गया, स्कूल में जाओ। और टिफिन भी पैक कर दी, टिफिन भी लेके जाना। रोहन की मम्मी। क्या है? मेरा चश्मा देखा? नहीं देखा, यहीं कहीं गिरा होगा, देख लो। अरे रोहन बेटा, क्या? पापा जी का चश्मा देख के बताना। क्या है पापा, रोज रोज क्या चश्मा चश्मा लगा रखे हो आप? बेटा ये बदतमीजी से बात करना कहाँ से सीखा है? आपसे तो सीखा हूँ, आप भी तो दादाजी को बोल रहे थे ऐसे। मेरे से? ये पड़ा चश्मा। पैर लब इसको। जैसी करनी वैसी भरनी, जैसी करनी
बेटा रमेश, रो क्यों रहे हो? पिताजी ये मुझसे बदतमीजी से बात करता है। रोहन बेटा, ये भी तो आपसे बात कर रहे थे वैसे। तो इनकी उम्र है अब करने की। माता पिता से ऐसे बात नहीं करते, और माता पिता धरती के भगवान होते हैं। माता पिता से ऐसी बात नहीं करनी चाहिए। पिताजी